नमस्कार दोस्तों, मैं आनंद पटेल। मेरे YouTube चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। आज मैं आपको एक ऐसा ट्रिक बताने वाला हूं जो कि आपके लिए बहुत ही अच्छा है। आज का ट्रिक ये है कि आज जो नए यूट्यूबर हैं जिनके पर इफ़ेक्ट नहीं है, साउंड इफ़ेक्ट नहीं है, जैसे कि वीडियो के लिए, जैसे कि ऐसा वीडियो जिसमें किसी को मार रहा है तो थप्पड़ की आवाज़, पब्लिक है तो पब्लिक की आवाज़, ऐसे इफ़ेक्ट के लिए आपको मैं एक अच्छा ज़रिया बताने जा रहा हूँ जिससे आप डाउनलोड करके अपने वीडियो में आसानी से यूज़ कर सकते हैं। आइए देखते हैं कि कैसे डाउनलोड करें। वीडमेट में जाना है, वीडमेट ओपन किया, सर्च बार में फनी साउंड इफेक्ट ये हमारे सामने सर्च बार पर लिखा हुआ है, इसे सर्च में डालते हैं। सर्च में आने के बाद ये फ़ोन रिंग, ये बहुत सारी इफ़ेक्ट हमारे डिस्प्ले पे आ गया है, जो कि हम किसी एक को प्ले करके देखते हैं। अगर प्ले करने से अगर जो इफेक्ट हमें अच्छा लगता है उसको डाउनलोड पे चढ़ाएंगे। चलिए देखते हैं। ये शेड इफेक्ट है, ये रॉकेट वाली इफेक्ट है। Oh, baby, a triple! Oh, yeah! ये नाइट वाली इफेक्ट है। ऐसे बहुत सारी इफेक्ट हमारी इस वीडियो में मिल चुका है, बहुत सारी। अब इसको हमें डाउनलोड पे जाए, ये रेड कलर का एरो दिख रहा है, उसको क्लिक करना है। इसमें जाकर 720 वाले HD में है, इसको डाउनलोड कर लेते हैं। शायद ये 720 में HD में नहीं ले, 360 करके देखते हैं। ये 360 में हमारा ले चुका है। इसमें डाउनलोड बार में जाकर देखते हैं, ये डाउनलोडिंग पे चल रहा है। ये डाउनलोड हमारा कंप्लीट हो गया। इसको हम चेक कर लेते हैं कि ये डाउनलोड हुआ है कि नहीं हुआ है। ये हमारा डाउनलोड हो चुका है। चलिए हमारा वीडियो ये हमारा पूर्ण तरीके से डाउनलोड हो चुका है। दोस्तों, मेरी इस वीडियो में आपको समझ आ ही गया होगा। अगर बाय द वे नहीं आया होगा तो आप मेरे कमेंट बॉक्स में मैसेज करके बता सकते हैं कि ये प्रॉब्लम आ रहा है, तो उसके लिए मैं ज़रूर हेल्प करूँगा आपके। आई होप कि मेरा वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया होगा तो मेरे वीडियो को शेयर, कमेंट और लाइक करें। थैंक यू।